अब तो तेरे को छोड़ दिया बाहर, ग्रूमिंग हो गई, अब क्या? अब इसको तुम चाहिए। एक तो ये अपने डैडा से इतना प्यार करता है, तुमसे ही प्यार है इसे, तुमसे ही गुस्सा करता है कि मेरी ग्रूमिंग मत करो, है ना? है ना? अब डैडा का वेट कर रहा है। डैडा आपके बाल हटा रहे हैं ना, सारे बाल बाल हो गया। हाँ लो आपकी न्यू बॉल, बालों की न्यू बॉल। हेयर एक्सटेंशन बनवा ले इससे आपका। है ऐसे सर पे लगा के घूमियो मेंढक की तरह, ठीक है नोनी? जाओ पर आराम से चिल करो। इसको तुम्हारी टेंशन हो रही है बाबू, इसको ये है कि तुम कहाँ हो। इधर से देख ले जंप करके, कहाँ? अरे बोल, उधर से ही घुस गया। डरता नहीं है वैसे कि मेरी ग्रूमिंग फिर से कर सकते हैं, ऐसा कोई डर नहीं है इसको। इधर से जंप करो, इधर से जंप करो। हाँ करो, इधर से जंप। ले